ये मशीन का कंप्रेसर ओवरहीट हो गया, यानी कि जो है बहुत ज़्यादा गर्म हो गया। तो इसके बहुत सारे रीज़न हैं, किसी भाई लोगों को मालूम है तो कमेंट करके बताओ क्यों गर्म होता है इसका। अब जो है अपने हिसाब से तो जो है गर्म होने का रीज़न, अभी हीटिंग तो बहुत ज़्यादा है। पानी डाल के मैं इसको ठंडा कर रहा हूँ तो बता देता हूँ एक बार। देख सकते हैं यहाँ पानी डालते ही पूरा इसका जो है धुआं उड़ रहा। तो ये जो है हीटिंग होने का अपने को मेन रीज़न क्या रहता बोले तो कैपेसिटर चले आना। इसका जो है कैपेसिटर वीक हो गया और जो है कंप्रेसर को स्टार्टिंग नहीं मिल रहा तो अपने को ओवरहीट होता नॉर्मली सब एसीओ में। लेकिन जो है कैपेसिटर ओके है फिर भी ओवरहीट हो रहा बोले तो वायरिंग का प्रॉब्लम रह सकता है। फिर ये जो CSR वायरिंग है ना, तो स्टार्टिंग नहीं मिल रहा। कंप्रेसर को फेस और न्यूट्रल मिल जा रहा लेकिन जो है स्टार्टिंग नहीं मिल रहा। स्टार्टिंग नहीं मिलने की वजह से इसकी वाइंडिंग गर्म हो जाती, ओवरहीट हो जाता। या फिर जो है तीसरा प्रॉब्लम अपने को सर्विसिंग का हो सकता। ये जो है कॉइल जो है इसका कंडेंसर कॉइल पूरा जो है ब्लॉक रह सकता, जिसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा डस्ट रह सकता, जिसकी वजह से ओवरहीट होता, कंप्रेसर गर्म हो जाता। क्योंकि जो है इसकी जो हीट है गैस की वो सही से बाहर नहीं निकलती, नहीं निकलने की वजह से गर्म हो जाता। या फिर जो है इसका कंडेंसर फ़ैन का जो है कैपेसिटर वीक रहता, जो कि आमतौर पे ब्लू स्टार में ये प्रॉब्लम आते हैं अपने को। फ़ैन मोटर का जो है कैपेसिटर वीक रहता, जब भी अपने को प्रॉब्लम आता है। फिर फ़ैन मोटर ख़राब हो गई तो भी आता, क्योंकि जो है कंडेंसिंग नहीं हो रही अपने को सही से, यानी कि जो गैस की हीट है, गर्मी है, वो बाहर नहीं निकल रही तो भी जो है ये प्रॉब्लम आता अपने को। कंप्रेसर गर्म हो के ट्रिप हो जाता, या फिर जो इसके जो टर्मिनल्स रहते हैं पिन वगैरह वो जो है जल जाते, ये भी एक रीज़न है। फिर और एक जो है इंडोर के में भी सेम सर्विसिंग का प्रॉब्लम है। इंडोर का फ़ैन कुछ भी स्लो चल रहा। बेसिक मतलब क्या है बोले तो गैस की वजह से अपने को सही से इवापोरेट नहीं होना या फिर सही से कंडेंसिंग नहीं होना गैस, तो उस सूरत में भी जो है अपना कंप्रेसर ओवरहीट हो जाता। देख सकते हैं पानी डाले तो पूरा पानी यहाँ पे उड़ जा रहा, अपना इवापोरेट हो जा रहा पानी। तो इसमें जो है ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम है। और क्या क्या रीज़न है कमेंट करके बताओ। अब अपने हिसाब से तो ये सब चीज़ें हैं समझो। फिर जो है वोल्टेज का प्रॉब्लम से भी होता, पावर का हाई वोल्टेज है या फिर लो वोल्टेज है एकदम, तो भी जो है अपना कंप्रेसर ओवरहीट हो जाता, ओवरहीट होकर बंद हो जाता। और एक जो है रीज़न मेन जो है इसके अंदर गैस लीकेज का भी रहता। अब ये जो है अपने को 32 का मशीन है, जिसका जो रिटर्न प्रेशर है ना अपने को वो 110 से लेके 130 140 तक रह सकता, वो वेदर के ऊपर डिपेंड रहता समझो। तो अगर अपने को 80 70 आ रहा रिटर्न, तो उस सूरत में भी जो है कंप्रेसर ओवरहीट होकर बंद हो जाता, यानी कि गैस कम है, गैस लीकेज है बोले सर का। तो ये भी एक रीज़न है। और एक बार जो है थोड़ा सा अब मैं वही चेक करने वाला हूँ इसके अंदर, तो पानी डाल रहा हूँ इसको मैं, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के जो है ठंडा कर रहा हूँ। कंप्रेसर पूरा जो है ठंडा होने के बाद में उसके बाद चेक करना है कि इसका कैपेसिटर वीक हो गया, यानी कि स्टार्टिंग नहीं ले रहा। वायरिंग तो इसकी ओके, वायरिंग का कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, तो वही कैपेसिटर वीक हो गया क्या चेक करना है। तो पहले उसके लिए कंप्रेसर ठंडा करना पड़ता अपने को, ठंडा करके फिर स्टार्ट करना पड़ता। कभी कभी क्या रहता कैपेसिटर भी ओके रहता लेकिन फिर भी स्टार्टिंग नहीं लेता, उस सूरत में क्या रहता वाइंडिंग इसकी जाम हो जाती, तो उस सूरत में हाई स्टार्टिंग देके ऑन करना पड़ता। अगर उस फिर भी नहीं आ रहा बोले तो फिर जो है कंप्रेसर चेंज करना पड़ता। ये ओवरहीट का प्रॉब्लम आता समझो, क्योंकि कंप्रेसर चलता नहीं, अपना स्टार्टिंग नहीं लेता, तो ये भी एक रीज़न है। तो वो जो वाइंडिंग पकड़ने का जो मसला रहता वो गैस लीकेज की सूरत में आता समझो। गैस लीकेज होकर इसका ऑयल निकल जाता, ऑयल निकलने की वजह से इसकी जो अपना पिस्टन वगैरह जो भी रहता है इसके अंदर वो जो है हीट होके जाम हो जाता, तो उस सूरत में भी जो है कंप्रेसर ओवरहीट होते रहता। तो वही है, तो सबसे पहले इसको ठंडा करना है अपने को। ठंडा करने के उसके बाद में स्टार्टिंग ले रहा नहीं ले रहा वो चेक करना। स्टार्टिंग लेने के बाद में फिर जब गैस चेक करना है, गैस कितना है क्या है। कंप्रेसर ऑन होने के बाद गैस कम रही तो अब उसके बाद चेक करना है कि गैस लीकेज है या फिर जो है थोड़ा बहुत टॉप अप करे तो चल जाता, वो भी देख लेना। तो वही है समझो। अब इसका सर्विसिंग का तो ओके ही दिख रहा मेरे को। फ़ैन जो है चल रहा था इसका, कंडेंसर फ़ैन का तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, फ़ैन चल रहा था। कंप्रेसर ही इसका बंद है, तो अब ये ठंडा करने के बाद में मैं चेक कर लेता हूँ। और कुछ भी बाकी रह गया तो भाई लोग कमेंट करके आप लोग भी बताओ कि क्या क्या और दूसरे प्रॉब्लम्स है जिसकी वजह से ओवरहीट होता कंप्रेसर। अब ये कंप्रेसर अपना ठंडा हो गया था, इसको मैं चालू करा तो इसमें स्टार्टिंग का तो प्रॉब्लम नहीं है, कंप्रेसर रनिंग हो गया। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम है अपने को, आइस फॉर्म हो रहा है डिस्चार्ज के पाइप के ऊपर, यानी कि इसमें गैस लीकेज का प्रॉब्लम है, गैस लीकेज है। तब ये लीकेज कहाँ से हो रहा है अपने को वो रेक्टिफाई करना पड़ता, नाइट्रोजन लीकेज टेस्टिंग वगैरह कर लेके फिर जो है गैस फिल करना पड़ता है वैक्यूम वगैरह करके दोबारा से। तो अब इसके अंदर जो प्रॉब्लम है अपने को गैस लीकेज है, गैस कम है, कम रहने की वजह से जो है अपना कंप्रेसर ओवरहीट होकर बंद हो गया था। तो यही था समझो आज का प्रॉब्लम। ये मशीन के अंदर अपने को गैस लीकेज का प्रॉब्लम आया तो कंप्रेसर ओवरहीट होकर ट्रिप हो गया था।